जय श्री राम। अब तेरत तब नाथ कर होयु नाम अनंग। विन प्रवप व्याप ही सब ही पुण्य सुन निज मिलन प्रसंग। सियावर रामचंद्र की जय। हे रति, अब से तेरे पति का स्वामी का नाम अनंग होगा। वह बिना ही शरीर के सबको व्यापेगा। अब तू अपने पति से मिलने की बात सुन। जब यदुवंश कृष्ण अवतारा होय हैं हरन महामहि भारा। कृष्ण तनय होय पति तोरा बचनु अन्यथा होय न मोरा। रति गवनी सुन शंकर वाणी कथा अपर अब कहूँ बखानी। देवन समाचार सब पाए ब्रह्मादिक वैकुंठ सिधाए। सब सुर विष्णु विरंच समेता गए जहाँ शिव कृपा निकेता। पृथक पृथक तिन कीन प्रशंसा भय प्रसन्न चंद्र अवतंसा। बोले कृपा सिंधु वृष के तू कहूँ अमर आए कही है तू। कह विद तुम प्रभु अंतर्यामी तदपि भगत वश विनवऊ स्वामी। जब पृथ्वी के बड़े भारी भार को उतारने के लिए यदुवंश में श्री कृष्ण का अवतार होगा, तब तेरा पति उनके पुत्र प्रद्युम्न के रूप में उत्पन्न होगा। यह मेरा यह वचन अन्यथा नहीं होगा। शिव जी के वचन सुनकर रति चली गई। अब दूसरी कथा बखान कर विस्तार से कहता हूँ। ब्रह्मादिक देवताओं ने ये समाचार सुने तो वे बैकुंठ चले गए। फिर वहां से विष्णु और ब्रह्मा सहित सब देवता वहां गए जहाँ कृपा के धाम शिव जी थे। उन सब ने शिव जी की अलग अलग स्तुति की। तब शशि भूषण शिव जी प्रसन्न हो गए। कृपा के समुद्र शिव जी बोले, हे देवताओं, कहिए आप किस लिए आए हैं। ब्रह्मा जी ने कहा, हे प्रभु, आप अंतर्यामी हैं, तथापि हे स्वामी, भक्तिवश मैं आपसे विनती करता हूँ। सकल सुरन के हृदय शंकर परम उछाह। निज नय नहीं देखा चहै नाथ तुम्हार विवाह। सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। हे शंकर, सब देवताओं के मन में ऐसा परम उत्साह है कि हे नाथ, वे अपनी आंखों से आपका विवाह देखना चाहते हैं। यह उत्सव देखई वर लोचन सोई कछु करहु मदन मद मोचन। काम जारे रते कहूँ वर दीना कृपा सिंधु यह अति भल कीना। सासत्य कर पुण्य करहु पसाऊ नाथ प्रभुन कर सहज स्वभाव। पार्वती तप कीन अपारा करहु तासु अब अंगीकारा। सुन विधि विनय समुझ प्रभु वाणी ऐसे ही होय कहा सुख मानी। तब देवन दुंदुभि बजाई वर्षि सुमन जय जय सुर साई। अब सर जान सब ऋषि आए तुरत ही विधि गिरि भवन पठाए। प्रथम गए जहाँ रही भवानी बोले मधुर वचन छलसानी। हे कामदेव के मद को चूर करने वाले, आप ऐसा कुछ कीजिए जिससे सब लोग इस उत्सव को नेत्र भर कर देखें। हे कृपा के सागर, कामदेव को भस्म करके आपने रति को जो वरदान दिया सो बहुत ही अच्छा किया। हे नाथ, श्रेष्ठ स्वामियों का यह सहज स्वभाव ही है कि वे पहले दंड देकर फिर कृपा किया करते हैं। पार्वती ने अपार तप किया है, अब उन्हें अंगीकार कीजिए। ब्रह्मा जी की प्रार्थना सुनकर और प्रभु श्री रामचंद्र जी के वचनों को याद करके शिव जी ने प्रसन्नता पूर्वक कहा, ऐसा ही हो। तब देवताओं ने नगाड़े बजाए और फूलों की वर्षा करके जय हो, देवताओं के स्वामी की जय हो ऐसा कहने लगे। उचित अवसर जानकर सप्तऋषि आए और ब्रह्मा जी ने तुरंत ही उन्हें हिमाचल के घर भेज दिया। वे पहले वहां गए जहां पार्वती जी थीं और उनसे छल से भरे
मीठे वचन बोले। कहा हमार न सुने हो तब नारद के उपदेश, अब भा झूठ तुम्हारपन जा रहे काम महेश, सियावर रामचंद्र की जय। नारद जी के उपदेश से तुमने उस समय हमारी बात नहीं सुनी, अब तो तुम्हारा प्रण झूठा हो गया, क्योंकि महादेव जी ने काम को ही भस्म कर डाला। मास परायण तीसरा विश्राम। जय श्री राम। सुन बोली मुस्काए भवानी, उचित कहो मुनिवर विज्ञानी, तुमरे जान काम अब जारा, अब लग शंभु रहे सविकारा, हमरे जान सदा शिव योगी, अजनबद्ध अकाम अभोगी, जो मैं शिव से यश जानी, प्रीत समेत करम मन बानी, तो हमारपन सुनहु मुनीसा, कर है सत्य कृपा निधि सा, तुम जो कहा हर जा रे उमारा, सोयते बड़ अविवेक तुम्हारा, तात अनल कर सहज स्वभाव, हिमत हिक निकट जाय नहीं काऊ, गए समीप सो अबस नसाई, असे मन मंथ महेश की नाई। यह सुनकर पार्वती जी मुस्कुराकर बोली, हे विज्ञानी मुनिवरों, आपने उचित ही कहा। आपकी समझ में शिव जी ने कामदेव को अब जलाया है, अब तक तो वे विकार युक्त तो ही रहे, किंतु हमारी समझ से तो शिव जी सदा से ही योगी, अजन्मा, अनिद्य, काम रहित और भोगहीन हैं, और यदि मैंने शिव जी को ऐसा समझकर ही मन, वचन और कर्म से प्रेम सहित उनकी सेवा की है, तो हे मुनीश्वरों सुनिए, वे कृपा निधान भगवान मेरी प्रतिज्ञा को सत्य करेंगे। आपने जो यह कहा कि शिव जी ने कामदेव को भस्म कर दिया, यही आपका बड़ा भारी अविवेक है। हे तात, अग्नि का तो सहज स्वभाव ही है कि पाला उसके समीप कभी जा ही नहीं सकता, और जाने पर वह अवश्य नष्ट हो जाएगा। महादेव जी और कामदेव के संबंध में यही बात समझना चाहिए, यही न्याय बात समझना चाहिए। ही हर से मुनि बचन सुन, देख प्रीति विश्वास, चले भवानी नाय सिर, गए हिमाचल पास, सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। मंगल भवनय मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल विरद संहारी, हरौ नाथ मम संकट भारी। बोलो सियावर रामचंद्र भगवान की जय।